हेलो गाइस, आप लोग के बीच हम आए हैं बायोकॉम मिंट सिरप को लेकर, जो पूर्ण रूपेण से मैं हिंदी में जानकारी देना चाहते हैं। इस वीडियो को आप लोग पूर्ण रूपेण से देखिए, इसका जानकारी पूर्ण रूपेण से लीजिए, जो कि आधा ज्ञान बहुत नुकसान करता है। यह सर्दी, खांसी या कफ की जैसी समस्या हो, उसमें बायोकॉम मिंट सिरप का उपयोग किया जाता है। और कंपोजिशन की अगर बात किया जाए, इसमें सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg मिलाया गया है। इसमें जो कंपोजिशन है सेट्रिजिन, इसका काम क्या है? जिस बच्चों को या बड़े आदमी को नाक से अत्यधिक मात्रा में पानी आता हो, उसके रोकने का यह काम करता है। या छींक जैसी समस्या हो, उसको भी रोकने का यह दवाई काम करता है। और दूसरे कंपोजिशन की बात किया जाए तो डेक्स्ट्रोमेथासोन है, जो सूखी खांसी रहता है उसमें इसको उपयोग किया जाता है। फिनारामिन रहता है, जो एलर्जी को कम करने का काम करते रहता है। इसीलिए बायोकॉम मिंट को रामबाण जैसी काम करते हैं। यह मार्केट में बहुत आसानी से सभी जगह मिल जाती है। बायोकॉम मिंट सिरप डोज की बात किया जाए तो 1 साल से ऊपर के बच्चे को 2.5 ml और 2.5 साल, 3 साल, 5 साल तक के बच्चे को 5 ml तक दे सकते हैं। एडल्ट की अगर बात किया जाए तो 2 ढक्कन सुबह और 2 ढक्कन शाम दे सकते हैं। अगर आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक और